हेलो फ्रेंड्स, ये एक सिरप है। सूखे खांसी और गीली खांसी दोनों के लिए चलता है। ये 100 ml का सिरप है। इसका प्राइस 126 है। ग्लिंटस नाम है इसका। और इसके अंदर कंटेन है डेक्स्ट्रोमिथर्फन हाइड्रोब्रोमाइड, क्लोरेम्फेनिरामाइन, माइलेट, गॉसेफिनेसिन एंड अमोनियम क्लोराइड सिरप। ये सिरप डोसेस एडल्ट में, मतलब बड़े आदमी के लिए 5 ml 3 to 4 टाइम पर डे, देख सकते हो। और चिल्ड्रन में 3.5 ml 2 टाइम, देख सकते हो। ग्लिंटस नाम। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।